नाना एदी नानी एदे घर दे मैनू गाला कढ़ दे कहिंदे पागल जट है इहदा की लैणा कुड़ी विआह के सत्यानाश मार लिया एदी मां मेरे नाल लड़े एदा पुत्तां नूं नहीं करदा तूं मैं कहा कोई नहीं जे मर गया इक होर जम लांगे तूं कड़ा बुद्धी हुंदी है खड़ तक मेकिंग ऑफ युवराज तो बहुत इंटरेस्टिंग है हंसाली वाले संतां ने मूड लिया और ऐसी ऐसी गल्लां होईयां जिथे शायद मैं भी कदे कुंडी ला के रोंदा सी यार मैं एक बाप नूं अपने पुत्तां वास्ते नहीं आज कोई नाना मामा चाचे ताए सारे आ गए हम बॉल पकड़ाते थे हमें बनी क्या कल मत बिगड़ी के चूती मेरे लोग कहते हैं पागल हो गए ने अब तो मुंडा मां रात में 2 बजे प्रैक्टिस हो रही है 3 बजे हो रही है लाइटा जल रही है तो जुल्म जो लोग कहते हैं लेकिन डिसिप्लिन ते क्रूलिटी च बड़ा फर्क है शायद उस दिन पहली बार मैं अपने पुत के मोढ़िया ते रोया कहते कुटिया तुम भी बहुत आज जो सिखाते हाँ बहुत सुपरौला किया बगैर जरा है ना जंगली घोड़ा काठी पौधा गल करते भी जो मेरा प्यो ना हों पेट्रोल पंप से कोई भी प्रोग्राम एक खास मुलाकात के मंच से दर्शकों का स्वागत है जी आज साढ़े इस मंच के उत्ते दिलचस्प गल्लां करन दे लई तिखियां टिप्पणियां कर रहे हैं योगराज सिंह जी युवराज सिंह का जिहड़ा हुण तक का खेड कैरियर हैगा आ तुसीं उस तों किन्ने कु संतुष्ट हो मैं परमात्मा के चरणों च मेरा नमस्कार है और मैं झोली अड के उहदा शुक्रगुजार करदा भी उहने मैनूं इहो जिहा पुत दित्ता जिहने मैनूं मेरे जख्मां ते मलम लाई है और मैं उहनूं सलाम करदा मेरा सिर झुकदा अपने पुत दे सामणे उहदे सट्टां बहुत लगियां ते उहदे काफी इंजरीज होईयां ने कहिंदे कुट्टिया तुसीं वी बहुत आ जी उहनूं जदों सिखाउंदे हुंदे सी हां बहुत शतरौला कीता क्योंकि उहदे बगैर जिहड़ा है ना जंगली घोड़ा काठी पाउंदा नहीं जे छैटा हत्थ च ना होवे जंगली घोड़ा काठी नहीं पाउंदा कदे उहदी सवारी करनी बहुत औखी है ਕਿਉਂ ਜੇ ਭਜਾਉਣ ਲੱਗ ਜਾਓ ਫਿਰ ਡਰਬੀ ਦਾ ਘੋੜਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਉਹ ਕ੍ਰਿਕਟ ਮੰਨਣ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਡਿਸਿਪਲਿਨ ਦੀ ਸੀ ਇਹ ਤਾਂ ਬੱਚਾ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਸੀ ਪਰ ਹੁਣ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਦੱਸਿਆ ਨਾ ਵੀ ਜੰਗਲੀ ਘੋੜੇ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਇੱਧਰ ਵੀ ਭੱਜਣਾ ਹੈ ਉੱਧਰ ਵੀ ਭੱਜਣਾ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਲਗਾਮ ਪਾ ਕੇ ਕਾਠੀ ਪਾਉਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਕਾਠੀ ਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਜੋ ਵੀ ਹੋਇਆ ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਹੋਇਆ ਉਹ ਤਾਂ ਮੇਕਿੰਗ ਆਫ ਯੁਵਰਾਜ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਹੈ ਕਦੇ ਕਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਾਵਾਂ ਤਾਂ ਹਾਸੇ ਵਾਲੀਆਂ ਵੀ ਨੇ ਰੋਣ ਵਾਲੀਆਂ ਵੀ ਨੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਇਸ ਮੰਚ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰੋ ਐਕਚੁਅਲੀ ਉਹ ਜਦ ਖੇਡਦਾ ਸੀ ਨਾ ਉਦੋਂ ਸਕੇਟਰ ਸੀ ਸਕੇਟਿੰਗ ਕਰਦਾ ਸੀ ਮੈਂ ਵੀ ਇੰਨਾ ਧਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕਦੀ ਫੋਟੋ ਪਈ ਹੈ ਪੌੜ ਤੇ ਬੈਠਾ ਤੇ 6 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਪਲਾਸਟਿਕ ਦਾ ਬੈਟ ਉਹਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਮੈਂ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਬਾਲ ਸੁੱਟੀ ਨਾ ਦਾ ਮਾਰਾ ਰੱਖ ਕੇ ਮੇਰੇ ਮਨ 'ਚ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਰੱਬ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਤੂੰ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਧਿਆਨ ਦੇ ਫਿਰ ਉਹ ਗੇਮ ਸਾਰੀ ਟੈਨਿਸ ਵੀ ਖੇਡਣ ਲੱਗ ਗਏ ਇਹ ਵੀ ਖੇਡਣ ਲੱਗ ਗਏ ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਪਾਪਾ ਮੇਰਾ ਸਕੇਟਿੰਗ ਦਾ ਮੈਂ ਚਾਹੇ ਇੱਥੇ 10 ਸੈਕਟਰ ਮੈਂ ਵੀ ਜਾਂਦਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਗਿਆ ਤੇ ਉੱਥੇ ਬੱਲੇ ਲੰਬੇ ਲੰਬੇ ਬਾਲ ਪੱਟੀ ਜੱਟ ਦੀ ਬੰਨੀ ਹੋਈ ਮੱਥੇ ਤੇ ਟੂ ਟੂ ਭਜਦਾ ਫਿਰ 10-12 ਨਾਲ ਬੀਬੀਆਂ ਤੇ ਬੀਬੇ ਇਕੱਠੇ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਵੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਖੈਰ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਏਸ਼ੀਅਨ ਗੋਲਡ ਮੈਡਲਿਸਟ 7-8 ਮੈਡਲ ਜਿੱਤੇ ਉਹਨੇ ਸਕੇਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂ ਪਿਤਾ ਵਾਸਤੇ ਬੜੀ ਫਕਰ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਜਦ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਆਇਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਹਿ ਜਾ ਵੀ ਗੱਡੀ 'ਚ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਕੇਟ ਕਿੱਥੇ ਤੇਰੇ ਸਕੇਟ ਫੜੇ ਚੱਕ ਕੇ ਉਹ ਮਾਰੇ ਸੜਕ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਮੈਂ ਉਹ ਮਾਰੇ ਮੈਡਲ ਉਹਦੇ ਮੈਂ ਦਫਾ ਕਰੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਈ ਜਨਾਨੀ ਵਾਲੀ ਖੇਡ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜੇ ਤਾਂ ਕ੍ਰਿਕਟ ਖੇਡਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੁਰ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਆਪ ਦੀ ਪੱਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਤੁਰਲਾ ਲਾਉਣਾ ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਮਰ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕਿਸ ਗਮ 'ਚ ਹੁਣ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਦੁੱਖ ਸੁਣਾਇਆ ਮੈਂ ਕਿਸ ਕ੍ਰਿਕਟ ਕਰਕੇ ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਚਲਾ ਗਿਆ ਇਸ ਕ੍ਰਿਕਟ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਮੇਰਾ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਹੋਣਾ ਅਜੇ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਵੀ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ ਚੱਲਣਾ ਤੈਨੂੰ ਜੇ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਨਾਲ ਲਗਾਵ ਹੈ ਜੇ ਤੂੰ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਸਰਦਾਰ ਭਾਗ ਸਿੰਘ ਦੀ ਔਲਾਦ ਹੈ ਉਸ ਖਾਨਦਾਨ ਦੀ ਤੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਇਹਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਆਪਣੇ ਖਜ਼ਾਨੇ 'ਚੋਂ ਭੇਜਿਆ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਖੇਡਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਖੇਡਣਾ ਕ੍ਰਿਕਟ ਖੇਡਣੀ ਹੈ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਝੰਡੀ ਲਾਉਣੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸਮਝੂਗਾ ਮੇਰੇ ਘਰੇ ਤੂੰ ਜੰਮਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇਹ ਮੇਰੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵਾਰਤਾਲਾਪ ਹੋਈ ਜੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਔਰ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਨਾ ਮੇਰੀ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਹੰਝੂ ਆ ਗਏ ਚੋਖ ਹੋ ਗਿਆ ਸ਼ਾਇਦ ਉਸ ਦਿਨ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤ ਦੇ ਮੋਢਿਆਂ 'ਤੇ ਰੋਇਆ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਜੱਫੀ ਵੀ ਪਾ ਲਈ ਮੇਰੀ ਅੱਖ ਵੀ ਪੂੰਜੀ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਦਾ ਸੀ 12 ਸਾਲ ਦਾ ਸੀ ਔਰ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਜੋ ਕੁਛ ਮੈਂ ਖੋਇਆ ਔਰ ਜੋ ਕੁਛ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਜਿਹੜਾ ਆ ਪਿਆ ਉਹਦਾ ਕੋਟ ਆ ਪਈ ਹੈ ਟਾਈ ਆ ਪੱਗ ਪਈ ਆ ਦੂਰਬੀਨ ਪਈ ਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੱਟ ਨੂੰ 94 ਸਾਲ ਦਾ ਹੋ ਕੇ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ ਉਹਨੂੰ ਦਿਖਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਰ ਉਹਦੀ ਤਮੰਨਾ ਸੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤ ਨੂੰ ਖੇਡ ਕੇ ਦੇਖਣਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹੜੇ ਜੋਗਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਦੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇੱਛਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਕਰ ਸਕਿਆ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਫਿਰ ਮੌਤ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਮੈਂ ਰੋ ਪਿਆ ਔਰ ਰੋ ਵੀ ਮੈਨਾਂ ਪਿਆ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਮੂਹਰੇ ਬੈਠੇ ਸੀ ਘਰੇ ਕਿ ਮੈਂ ਕੰਟਰੋਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ ਮੈਂ ਜੱਫੀ ਪਾ ਲਈ ਇਹਨੇ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਪਾਪਾ ਕਿੱਟ ਖਰੀਦਣੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚੱਲ ਅਸੀਂ ਜੀ 17 ਸੈਕਟਰ ਗਏ ਸਪੋਰਟ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਤੋਂ ਕਿੱਟ ਬੈਗ ਖਰੀਦਿਆ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਚਲੋ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਤਾਂ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਸੀ ਟੈਲੈਂਟ ਤਾਂ ਸੀਗਾ ਫਿਰ ਦਿਨ ਰਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਘਰ ਦਾ ਘਾਹ ਘੂ ਅਤੇ ਫਰਸ਼ ਲਾਤਾ ਨੈੱਟ ਲਾ ਤੇ
सारा घर बनाता स्टेडियम, मेरी मां कहती तू की करदा, मैं होलैंड दे हुण इधर है, दोनों सुन लो, मां भी सुन ले तो मैं कहा दादी भी सुन ले। मैं कहा मैं एक गल ते पुत नूं सूली चढ़ाउण लग्गिआ, जे इस काम च मर भी गया ना मैं कहा मैनूं कोई अफसोस नहीं होगा, ठीक है थोनू मंजूर है। यूवी का बॉल वजह मत्थे ते प्लास्टिक का वजह गिर पिया, हाँ जी मत्था फट गया, बेहोश हो गया। मेरी माँ कहती तू धक्के मारदा फलाना, उन्हें चक्या बोरिया बिस्तरा का, पिंड जाती रही पने जगियाने चली गई। एदी मां मेरे ना लड़े ऐदा पुत्ता नूं नहीं करदा फिल्म, मैं कहा कोई नहीं जे मर गया एक होर जम लांगे, तू कड़ा बुढ़ी हो गई खड़ता जा ठहर जा, एदा ही बनना। चलो जी लाइटा भी लग गई, मैं यूवी नूं कहा मैं कहा छड़ दे दस की करना, वह कहता पापा चल सही। चलो सदके जावा उस पुत दे, दिन रात कई बार इन्हें सवेर नूं उठना नहीं पिया है, कदे दादी की बुकल च, कदे मां की बुकल, दरवाजा तोड़ के कई बार घर का कमरे का मारना, ठोडे ने ना खोलना, तोड़ना बाल्टी पानी सुट देना, खिंचना इन सर्दियों के साढ़े चार बजे पांच बजे। है तो जुल्म जो लोग कहते हैं, लेकिन डिसिपलिन क्रूअल्टी च बड़ा फर्क है। मैं सिर्फ डिसिपलिन करना चाहता सी जो मैं अंग्रेजा तो सीखा, जो मैं कावर सर ने या इन्होंने आयरिश प्रिंसीपल टीचर ने सिखाया, मैं घर च कर रहा, दस बजे बत्ती ऑफ भजाउन लै जाना। बड़ी मेहनत करी भाई जी, इन्नी मेहनत करी कि दुनिया का आदमी, मैंने लोग कहते पागल हो गया ने आपका मुंडा मार देना। रात में दो बजे प्रैक्टिस हो रही है, तीन बजे हो रही है, लाइटा जल रही है, गवांडी कदे पुलिस वाले रिपोर्ट करते हैं, जेडे हुण कहते ना बॉले उठा के फेंकते थे। एदा नाना एदी नानी एदे घर दे मैनू गाला कढ़दे सी, कहिंदे आ पागल जट है, इहदा की लैणा, इस कुड़ी विआह के सत्यानाश मार लिया भी जिमीदार दे घरे कुड़ी तोरती, कोई गल नहीं। सारा कुछ मैं सुनिया, सारा कुछ मैं सिया, लोगों ने खड़े हो जाना जो की हो रहा, दो बजे रिपोर्टा होनी है। लेकिन जिस दिन रब ने बख्शिश की उस दिन सारी, मैं बड़ा हंसता हूं, मैं कहा वाह रबा अज कोई नाना मामा चाचे ताए सारे आ गए, हम बॉल पकड़ाते थे, हम बनी क्या कल मत बिगड़ी के चूती। हाँ ठीक है। हुए योगराज सिंह बड़ा जी कमाल है, फिर योगराज सिंह तो भुल गया, फिर नाना कहने लगे मैं भी खिडाउंदा सी, नानी कहती मैं कड़ी चौल खवाउंदी सी, मम्मी कहती मैं भी बॉल सुट्टदी सी, दादी तो है नहीं शायद भी कहती भी मैं भी बहुत छड़ी होंगी सी। वो तो फिर सारी जो कोई पॉपुलर हो जाता, लेकिन उस चीज को बनाने लिए मेरे पुत ने एक बार कहा भी मैं किते घरे पैदा हो गया। लेकिन हुण जदों वड्डा हो के गल करदे भी जे मेरा प्यो ना हुंदा शायद मैं पेट्रोल पंप ते तेल बेचदा हुंदा, मैनूं खुशी हुंदी है अज वो जफ्फी पा के मैनूं कह दिंदा भी जिथे मैं हैगा पिता जी थोड़ी बदौलत। सो गल जद तक इत्थे ना लगे तद तक कुछ नहीं हुंदा। बहुत ऐसे मसले, बहुत ऐसियां कहानियां मैं लोगों को गल सुनाई, लोग फिल्म बनाने फिरते हैं भी फिल्म बनानी है, और ऐसिया ऐसिया गल्ला हुई जिथे शायद मैं भी कदे कुंडी ला के रोंदा सी यार मैं एक बाप नूं अपने पुत नाल इस तरह नहीं करना चाहिए। लेकिन मैं की करदा, मैनूं पता सी भी जे इहनूं तराशना है जे इहनूं भजाउणा है तां उह कुछ करना पैणा जो दुनिया नहीं करदी। 14 घंटे 16 घंटे भाई जी रात नूं 12 बजे उठ के जे तुसीं गेम खिला रहे हो, बच्चा थोड़ा सो रहा उत्थे कुर्सी ते सो गया, फिर उहनूं तुसीं जगा लिया, बहुत कुछ उन्हें सहा है, उन्हें इस बाप नूं सहा है, और वो कहिंदा हुंदा जिहड़ा मेरे प्यो नूं चल गया वो बन गया, उहदा ही मिला दा फल अज खा रहा है जी, उहदी उहदी खट्टी अज जिहड़ी आ उसदा नाम दुनिया दे विच इन्ना ज्यादा मशहूर हो गया। मैं इस गल नूं कदे मद्दा नहीं दिंदा, उस गुरु की कृपा है, उस परमात्मा की कृपा है, मैं कुछ नहीं किया, मैनूं जिहो जिहा राह मेरे खुदा ने दस्सिया मैं उहो जिहा कर लिया, उहो जिहा वरतों कर ली। एक कृपा सिर्फ अकाल पुरख की है, गुरुआं की गल है, बाबा दीप सिंह जी का थापड़ा है, उस गुरुआ का थापड़ा जिन्होंने इन्हू बख्शे, और बड़ी बड़ी जगह तो कढ़िया भाई जी मैं गुरु घर की थोड़ा गल सुनावा, लोग यकीन नहीं करनगे गोडा टुट गया गोडे का ऑपरेशन लोग कहते करना है। मैं कहा नहीं, गुरु की आवाज आई कन्ना च मेरे रात को सुपना आया, बाबा जी का कहने लगे ऑपरेशन नहीं करवा, मैं कहते मुंडा की करना तुम 6 महीने तो ने अपना गोडा ठीक कर लिया वैद विदाउट ऑपरेशन, ये कि कृपा है, ये चमत्कार कि अज तक कोई गोडा टुट के योजा ठीक विदाउट ऑपरेशन नहीं होया, गुरु की कृपा। हंसाली वाले संतां ने गोद लिया है, मेरे जिन्ने मैं ये प्रोग्राम किए ने पहली बार किस हिस्से मैं सिर्फ एक सवाल कर सकिया इन्ने विस्तार जवाब दिता है, कदे फिर इस मंच से बैठा जी तुहाडे नाल दिल दीआं गल्लां भी करांगे ते होर भी जिहड़ियां साडियां इस मंच ते रह गईआं ने ओह जरूर तुहाडे नाल सांझियां करांगे। हाल दी घड़ी तुहाडा इस मंच ते आउण लई बहुत बहुत शुक्रिया जी। सत श्री अकाल।